यूनिवर्सल का होम थिएटर आज हमारे पास आया हुआ है, जिसमें बेस नहीं चल रहा है। हम आपको दिखाते हैं इसको चालू करके। इसमें बेस नहीं बज रहा है। इसमें बेस बिल्कुल भी नहीं आ रहा है और हमिंग की आवाज़ आ रही है, आपको सुनाई दे रहा होगा। इसमें बेस बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, केवल हमिंग आ रही है और ट्रेवल हमारा दोनों साइड बज रहा है। तो हम आप इसको रिपेयर करके आपको दिखाते हैं इसमें क्या फॉल्ट हो सकता है, जिसके कारण से इस तरह से हो रहा है। ये यूनिवर्सल का होम थिएटर है, जिसका ये बैक साइड खोल लेते हैं और हम आपको बहुत ही आसान तरीके से बताएंगे। बहुत ज़्यादा इधर उधर की बात नहीं करना है और बहुत ही आसान फॉल्ट को तुरंत पकड़ने का तरीका, बहुत जल्दी पकड़ने का तरीका हम बताएंगे कि कितनी जल्दी आपको फॉल्ट पकड़ना है। बहुत ज़्यादा सर्किट में या होम थिएटर में इधर उधर भटकना नहीं है। किस प्रकार से हम देखते हैं। सबसे पहले तो हमें चेक करना है कि स्पीकर सही है या नहीं। स्पीकर चेक करने के लिए आप ये हम ट्रेवल वाला निकाल दिए हैं, इसमें लगाते हैं। जब ये हमिंग आ रही है, हमिंग आ रही, इसका मतलब है स्पीकर सही है। स्पीकर चेक करने की ज़रूरत नहीं है। पहले इसको ढक्कन खोल लेते हैं। अब ढक्कन खोलने के बाद आपको मीटर लगाने की ज़रूरत नहीं। सबसे पहले आप देखिए बेस की आईसी दगी हुई तो नहीं है, जली हुई तो दिखाई नहीं दे रही है। अब इसमें बेस वाली आईसी, ये हमारा बेस का वायर है, तो ये वाली बेस की आईसी है। तो ये कहीं से दगी और फटी हुई हमको दिखाई नहीं दे रही है। तो और ये हीट बहुत हो रही है, बहुत तेज़ी से गर्म हो रही है। तो इसको, अब ये हीट हो रही है तो इसका मतलब यहाँ सप्लाई आ रही है तभी ये हीट हो रही है। तो इसमें केवल हमिंग से ये देखा जा सकता है कि आईसी सही है या ख़राब है। तो इसके 1 नंबर पिन पर जो है इनपुट है, ये आईसी 2030 लगी हुई है, जिसका 1 नंबर पिन, ये किनारे वाला 1 नंबर पिन होता है। इस साइड से ये 1 नंबर पिन इसका इनपुट होता है और 4 नंबर पिन इसका आउटपुट होता है। तो इनपुट पर जो है हाथ रखने पर इसमें सरसराहट की आवाज़ आनी चाहिए, जो नहीं आ रही है। और आईसी हीट भी हो रही है। इसमें मीटर लगा के चेक करने की ज़रूरत नहीं है, ये कंफर्म है कि ये ख़राब है। मीटर से आपको सिर्फ सप्लाई पता लगेगी आ रही है नहीं आ रही है। तो सप्लाई आ रही है इसलिए ये गर्म हो रही है, इसलिए हम कह रहे हैं मीटर से चेक करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे भी जब आईसी हीट हो रही है तो सीधी सी बात है, सप्लाई आ रही है तभी आईसी हीट हो रही है। फिर भी हम आपको चेक करके दिखा देते हैं कि सप्लाई आ रही है नहीं आ रही है।
इसके 3 और 5 नंबर पे सप्लाई आनी चाहिए। 3 नंबर पे ये हमारा हो गया माइनस, ये ग्राउंड हो गया, और ये -10 वोल्ट। 3 नंबर पे -16 वोल्ट आना चाहिए, और 5 नंबर पे +16 वोल्ट आना चाहिए, जो कि दोनों पे वोल्टेज कम आ रहे हैं। हम आपको दिखाएं, जो कि दोनों पे सप्लाई कम आ रही है। ये 3 नंबर पिन पर 10-10.5 वोल्ट सप्लाई आ रही है, और 5 नंबर पे 12 वोल्ट आ रही है। सप्लाई हमारी बैठ जाती है, ड्रॉप हो जा रही है। किस कारण से? आईसी शॉर्ट है, ये हीट हो रही है, जिसके कारण ऐसा हो रहा है। तो हम सबसे पहले आईसी को निकालेंगे। निकालने के बाद आपको सप्लाई चेक करके दिखाते हैं। ये देखिए, हमने आईसी निकाल लिया है। 2030A इसमें लगी हुई है। तो इसमें दूसरी आईसी लगाते हैं। पहले हम आपको सप्लाई चेक करके दिखा देते हैं कि सप्लाई बराबर है या नहीं। जैसा कि हमने आपको दिखाया कि सप्लाई 10 वोल्ट आ रही थी। अब देखिए, इसमें हमिंग भी आनी बंद हो गई, और हम इसमें सप्लाई आपको चेक करके दिखा दे रहे हैं। ये हमारा ग्राउंड हो गया, और ये 3 नंबर पिन पर जो -10 वोल्ट दिखा रहा है, देखिए 14 वोल्ट आ गया। और इस पे जो +12 वोल्ट दिखा रहा था, इस पे भी 14 वोल्ट आ गया। माने कि सप्लाई हमारी सही थी, वो आईसी शॉर्ट होने की वजह से इस तरह के। आप वहाँ से उस वीडियो को भी देख सकते हैं। वो फॉल्ट थोड़ा इससे हट के है। इसको सोल्व करने के बाद इसके दोनों पिनों के बीच में अच्छी तरह से सफाई कर देनी चाहिए, ताकि शॉर्टिंग ना रहे। और अब हम आपको लगा के चेक करके दिखाते हैं। आवाज़ आ गई बेस की। अभी हमने ट्रेबल लगाया भी नहीं है। और अब हम आपको दिखाते हैं, यहाँ हमिंग जो आनी चाहिए। यहाँ पर स्क्रू ड्राइवर रखेंगे, आवाज़ आ रही है। अब हम आपको इसमें बजा के दिखाते हैं। देखो, चालू हो गया। अभी हमने ट्रेबल नहीं लगाया हुआ है। ये अभी हमने पेंच भी इसका नहीं लगाया है। लगा दें, नहीं तो ये खुल जाएगा। एक दो लगा देते हैं, उसके बाद हम चेक करने के बाद इसको लगाएंगे पूरा।
अभी हमने इसमें ट्रेबल नहीं लगाया हुआ है, हम आपको दिखाते हैं। ये है हमारा ट्रेबल और हम आपको दिखाते हैं अब ये बेस चल रहा है या नहीं। देखिए ये बेस हमारा पूरी तरह से चालू हो चुका है, जो ये आईसी ख़राब होने के कारण नहीं चल रहा था। अब इसका हम ट्रेबल इसमें जोड़ देते हैं।